बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तंदुरुस्ती और सेहत भरी हजारों दुआओं के साथ हकीम लश्कर मेहदी आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको खुश आमदीद कहता है। प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए कृषि कंपनी की प्रोडक्ट खमीरा बनफशा इसका रिव्यू लेकर हाजिर हुआ हूँ। इसमें कौन कौन से अज्जा शामिल हैं, इसके कौन कौन से फ़वाइद हैं और इस्तेमाल करने की सही तरकीब क्या है, सब मैं आपको तफसील से बयान करूंगा। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को शुरू से आखिर तक गौर से सुनें और देखें। और अगर जनाब आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन को ऑल पे कर लें। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो प्यारे व्यूवर्स, ये खमीरा बनफशा है, कृषि कंपनी की प्रोडक्ट है। ये जो मेरे हाथ में है इसमें 100 ग्राम पैक है। ठीक हो गया जी। सबसे पहले इसकी डिटेल की बात करते हैं तो वो 130 रुपये की आपको हर मेडिकल स्टोर से, दवाखाने से और पंसारी से मिल जाएगी। अब मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये देखें जी, कृषि की तमाम जो प्रोडक्ट होती हैं इन पर एक सील सी लगी होती है, इनके मोनोग्राम वाली। अच्छी चीज़ है और बहुत आला क्वालिटी की इनकी सब प्रोडक्ट हैं। नज़र ज़ुकाम खांसी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, गले की ख़राबी के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है। अच्छा जी, इसमें जो उन्होंने चीज़ सबसे पहले डाली है वो है जी बनफशा। इस जो प्रोडक्ट है खमीरा बनफशा, ये सिर्फ़ और सिर्फ बनफशा से ही तैयार किया गया है। प्यार व्यूअर्स, कोई भी जड़ी बूटी को आप पानी में अच्छी तरह बॉयल कर लें। 1 किलो पानी डालकर जब आधा किलो पानी रह जाए तो उसका कावा तैयार हो गया है। अब उसको छान कर आप चीनी शक्कर मिलाकर उसको ज़ोर शोर से चलाते जाएं, गाढ़ा कर लें तो वो आपका खमीरा तैयार हो जाता है। ऐसे ही तमाम खमीरा जात तैयार किए जाते हैं। सब किस्म के सब खमीरों में मुख्तलिफ़ किस्म के नुस्खे वगैरह होते हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं और मुख्तलिफ़ तरह से उनको शामिल किया जाता है। इसमें सिर्फ बनफशा शामिल है और महफूज करने के लिए सोडियम बेंजोएट शामिल किया गया है। इसकी जो खुराक है वो सुबह शाम 5-5 ग्राम बच्चों के लिए है और बड़ों के लिए 10-10 ग्राम में जी, सुबह शाम। जो मैं अपने पेशेंट्स को इस्तेमाल करवाता हूँ या बच्चों को इस्तेमाल करवाता हूँ, फ़िलहाल तो मैं खमीरा बनफशा के अलावा और काफ़ी सारी चीज़ें, 2-3 दवाइयाँ और भी देता हूँ। कुछ गरारे करने के लिए और कुछ शरबत वगैरह पीने के लिए। साथ ये खमीरा बनफशा सुबह शाम बच्चों को इस्तेमाल करवा देता हूँ और बड़ों को जो है वो सुबह दोपहर शाम में इस्तेमाल करवा देता हूँ। ठीक हो गया जी। अब आते हैं जी इसके ख़वास की तरफ। ये लिखा हुआ है जी कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और अमराज सीना में मुफीद है। और इधर है जी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और अमराज सीना में मुफीद है, बुखार की तेज़ी और प्यास की शिद्दत को कम करता है, सफरा को खारिज करता है। प्यारे व्यूअर्स, हमारे जिस्म में काफ़ी किस्म के सफरावी मादे तैयार होते हैं। कुछ सफरावी मादे जो हमारे जिस्म के लिए ज़रूरी होते हैं और कुछ ज़रूरी नहीं भी होते। और कुछ सफरावी मादों की मिकदार वजूद में बढ़ जाती है और मुख्तलिफ तकलीफ़ का, बीमारियों का बाइस बनती है। इसलिए वो सफरावी मादे जिसकी ज़रूरत नहीं है जिस्म को या ज़्यादा मिकदार में तैयार होते हैं, ये जो खमीरा बनफशा है उन सफरावी मादों को वजूद से खारिज करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। बुखार की तेज़ी को कम करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब के साथ आपको फ़ीवर भी हो चुका है, बुखार भी हो चुका है, तो उसकी तेज़ी को, उसकी शिद्दत को, बुखार की कम करने के लिए खमीरा बनफशा भी बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपके पास कोई और मेडिसिन बुखार की ना पड़ी हो तो आप ये खमीरा बनफशा हर 2 से 3 घंटे बाद आप थोड़ा थोड़ा नीम गर्म पानी के साथ लेंगे तो इससे भी बुखार कम हो जाएगा, ज़्यादा नहीं होगा और आपको आराम से नींद सुकून की आ जाएगी। ठीक हो गया जी। और बाज़ औक़ात ये होता है कि बुखार में प्यास वगैरह भी बहुत ज़्यादा लगती है, मैदे में हीट, तेज़ाबियत वगैरह की होने वजह से, या फिर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आने की वजह से, तो उसकी जो प्यास की शिद्दत है उसको भी कम करता है, कंट्रोल करता है। ठीक हो गया। इसके अलावा नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में, गला की ख़राबी में और इन्फेक्शन जो है, छाती का इन्फेक्शन हो, चेस्ट इन्फेक्शन हो, तो उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको खांसी का मसला है तो अगर आप इसके साथ कोई और मेडिसिन नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप सिर्फ यही खमीरा बनफशा सुबह, दोपहर और शाम आपने
آدھی آدھی چمچے بچوں کے لیے 3 ٹائم نیم گرم پانی میں مکس کر کے پلا سکتے ہیں، یہ ملٹھی کا کعوہ تیار کر کے اس میں پلا سکتے ہیں، یا پھر آپ ایسے بھی بچے کو کھلا سکتے ہیں۔ یہ کھانے میں بہت لذیذ اور مزیدار ہوتا ہے اور سفید کلر کا ہوتا ہے۔ اور اگر آپ کی ایج زیادہ ہے، 15 سے 20 سال، 25 سے 30 سال بھی ہے، تو پھر آپ یہ صبح دوپہر شام ایک ایک چمچ لیں، نیم گرم پانی میں مکس کر کے، اور چسکیاں لے لے کر پانی پئیں، تاکہ جو گلے میں انفیکشن ہے، سوزش ہے یا کوئی بیکٹیریا وغیرہ ہے جس سے آپ کو کھانسی، نزلہ، زکام وغیرہ ہو رہا ہے، تو وہ ختم ہو جائے، وہ انفیکشن وغیرہ ٹھیک ہو جائے، گلے میں سوزش وغیرہ ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے، اور آپ کو آرام کے ساتھ سکون کا سانس آئے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اگر آپ کو چیسٹ انفیکشن ہے تو اس کے لیے بھی بہت مفید اور مؤثر ہے۔ یہ کھانے میں بہت لذیذ ہوتا ہے، سفید کلر کا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا پیارے ویورز؟ تو یہ جناب میری آج کی ویڈیو تھی۔ اگر ان امراض میں سے آپ کو کوئی مرض ہے، کھانسی، نزلہ، زکام، بخار، گلے کی خرابی، یا پھر کوئی صفراوی مادے کا ایشو ہے، تو آپ خمیرہ بنفشہ کا استعمال کر سکتے ہیں، یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا انشاءاللہ۔ تو یہ میری آج کی ویڈیو تھی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو آل پہ کر دیجیے گا، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، ایک نئے نسخے یا پروڈکٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے حکیم لشکر مہدی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔